फैमिली में आपका स्वागत है। बड़े भाई छोटे भाई सारी भाई बहन को नमस्ते। अभी हम दिखाएंगे 710 नंबर टायर कंटेनर गाड़ी आया हुआ है। पंजाब का एरिया है, यहाँ मकई धान गेहूँ सब कुछ का खेती होता है। मटर भी होता है, इधर आलू भी होता है। ये वाला मोटर जो है एक गेरन फार्म का है, जो वाइट कलर का है। और धान भी लगा रखे हैं, गन्ना भी लगा रखे हैं, मकई कट गया है। कंटेनर गाड़ी आया हुआ है TCI कंपनी, अलायंस कंपनी 710 नंबर। बस वो है, सामने दिख रहा है थोड़ा थोड़ा कंटेनर गाड़ी। ज़्यादा दूर नहीं है, क्योंकि बड़ी गाड़ी इधर गांव में नहीं आ सकता है ना, तो हमको एक जीप में लोडिंग करके अपने गोदाम शेड में उतारना होता है टायर को। ये देखिए TCI एक्सप्रेस गाड़ी है। इनमें 710 नंबर टायर भी आया है, 600 नंबर टायर भी आया है, अलायंस कंपनी का। ये ड्राइवर आ रहे हैं। देखिए गाड़ी आ गया है कंटेनर। देखिए इसी गाड़ी में टायर है 710 नंबर। देखिए मेरे भाई 710 नंबर टायर है, अलायंस कंपनी का है। 710 60 38।